डी टीवी ऑटो शो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपकी होस्ट मुग्धा मिश्रा। सबसे पहले आपको बताती हूं क्या खास है आज के शो में। 2025 में लॉन्च होगी BMW X3। लॉन्च के कहीं पहले हम लेकर आ रहे हैं इसका फर्स्ट ड्राइव रिव्यू। JSW MG Windsor EV का रेंज टेस्ट, Mercedes-Benz EQS 580 का रिव्यू, TVS Apache RR310 की टेस्ट राइड कोस्ट रेस ट्रैक पर। अगर आप स्विफ्ट या फिर बलेनो और ग्लांजा में कंफ्यूज है कि कौन सी गाड़ी आपके लिए बेहतर है, तो वो आज हम कंपेयर कर रहे हैं इनको, लेकिन ये स्टोरी कुछ दिन बाद आएगी। आज फोकस होगा कुछ फर्स्ट ड्राइव रिव्यूज पर। सबसे पहले BMW अगले साल अपनी पॉपुलर SUV X3 लॉन्च करने वाली है, और उसके पहले मैंने उसे चलाया म्यूनिक पे, जहां से मैं आपके लिए लेकर आई हूँ TV एक्सक्लूसिव फर्स्ट ड्राइव रिव्यू। This is the fourth generation and it has grown. It has grown in size. The fourth generation BMW X3 is expected to come to Indian shores in Jan-March quarter of 2025. There are very few straight lines that you can see. Big kidney grille with a very different treatment. As we have seen in many BMWs, illuminated grille is also on offer. The front bumper houses large air vents and comes in piano black, giving a much needed visual break. This is the standard wheelbase X3. There will be a long wheelbase X3 as well. This is the M Sport edition, and hence you get the M Sport calipers here. You get the M badging on top, and these are 20-inch alloys. यहाँ पर जो ये rear windscreen area है, ये पहले से छोटा पता चल रहा है, and the reason is कि ये जो roof line है, वो थोड़ी सी coupeish हो गई है, पीछे की तरफ taper होती है, but this tail lamps are really interesting, arrow-shaped tail lamps with this some satin effect and a white line in between. It looks really, really neat. The new X3 has changed on the inside as much as it has changed on the outside. Everything is brand new. A new layout to the dashboard, looks lot more flowy, lot more integrated. The whole layout is driver-centric. Now I must also show you. You have this wireless charger. ये जो center console है, ये पूरी तरह से redesign कर दिया गया है। यहाँ पर आपको light bar दिखाई दे रहा है, still effect यहाँ पर आपको इस knob के लिए मिलता है, जिससे आप ये infotainment system manage करते हैं। तो wheelbase hasn't changed, तो यहाँ जो आपको second row पर जगह मिलती है, वो भी बहुत ज़्यादा नहीं बदली है, उतना ही leg room मिल रहा है, लेकिन ये seats काफ़ी comfortable हैं। There are many engine choices that will be available with the X3 in the international market. However, we are expected to get one petrol and one diesel, both the 2-liter one. मैं अभी जो गाड़ी चला रही हूँ वो 2-liter पेट्रोल इंजन है। 209 HP की पावर मिलती है। क्लेम्ड 0-100 का आंकड़ा करीब करीब 7.6 सेकंड्स का है। India bound petrol and diesel variant will be equipped with a 48-volt mild hybrid system. ये जो 209 HP की पावर है, it feels adequate for this car. बहुत ज़्यादा fun तो नहीं पता चलता कि बहुत ज़्यादा आपके पास performance available है, but it's good enough to not leave you asking for more. But overall, this is actually a relatively quiet cabin. You don't hear much of road noise, not much of wind noise. Ambient noise is also pretty contained. The steering response isn't great, but compared to the last X3, you feel a lot more in control of this one. Very little body roll and it handles corners very, very well. JSW MG Motors ने अपनी crossover utility vehicle launch की है, Windsor EV. अब इसकी रेंज कितनी है, कैसा इसका परफॉर्मेंस है, और बैटरी एज अ सर्विस का क्या मतलब है, ये सब जानिए मेरे साथ इस रिव्यू में। आज इसका एक रेंज टेस्ट करेंगे। हम सुबह से शूट कर रहे थे और यहाँ इस लोकेशन पर आए, तो अभी 92% चार्ज ये दिखा रहा है, 293 किलोमीटर्स। एवरीथिंग इन दिस कार दैट यू नीड टू मैनेज एक्सेप्ट फॉर योर इंडिकेटर्स एंड योर गियर सेलेक्टर, एवरीथिंग एल्स हैज टू बी डन ऑन दिस स्क्रीन, एंड दैट मेक्स लाइफ रियली चैलेंजिंग। तो प्लान है कि थोड़ा सा शहर में चलाएंगे, थोड़ा ट्रैफिक वाला एरिया होगा, और थोड़ा सा हाईवे पे चलाएंगे और देखेंगे कितनी रेंज निकल कर आती है। ड्राइव मोड में हम नॉर्मल मोड में चला रहे हैं, बिकॉज दैट्स व्हाट पीपल जनरली यूज़। तो नॉर्मल मोड में आपको कितना रेंज मिलती है, इस पर फोकस रहेगा, और इसके साथ ही जो रीजन है वो भी आपको यहीं से मैनेज करना है, अगेन स्क्रीन से ही मैनेज करना है। एनर्जी रिकवरी वो भी हमने नॉर्मल पर ही रखी है अभी।
तो इसके लुक में दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। एक तो ये क्रॉसओवर यूटिलिटी व्हीकल है, तो देखना होगा हाउ इजिली इंडियन मार्केट्स एक्सेप्ट दैट। एंड दूसरा, थोड़ा तो अलग है इसका लुक, अगेन वहाँ पर भी सब्जेक्टिव है ओपिनियन, लेकिन मुझे लगता है इंडियन कस्टमर्स को उसके यूज टू होने में थोड़ा सा वक्त लग सकता है। सेकेंड रो सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल हैं, थाई सपोर्ट बढ़िया है, पीछे जो सीट है वो 135 डिग्रीज तक रिक्लाइन हो जाती है। आई एम कीपिंग द टेम्परेचर एट 23 डिग्री सेंटीग्रेड, इट्स अ सनी डे, और इसमें जो ग्लास एरिया है विंडसर में वो काफ़ी ज़्यादा है, विंड स्क्रीन काफ़ी बड़ी है, स्लांट पर है तो वहाँ से सन काफ़ी ज़्यादा आता है। इट गेट्स दिस मैसिव 15.6 इंच टच स्क्रीन, पूरी लैपटॉप की स्क्रीन लगती है, और उसके बगल में ये 9 इंच का ड्राइवर डिस्प्ले काफ़ी छोटा लगता है। आई लाइक द फिट एंड फिनिश ऑफ दीज इंटीरियर्स, द क्वालिटी ऑफ प्लास्टिक इज नॉट ग्रेट बट इज नॉट स्क्रैची आइदर, इट्स प्रीटी स्मूथ। नाउ एन अपडेट ऑन रेंज, वी हैव ड्रिवन अबाउट 60 किलोमीटर्स एंड द चार्जिंग शोज 73%. Let's talk about how Windsor EV drives. You get one motor up front which churns out 136 HP power and a torque of 200 Nm. Battery capacity is 38 kilowatt hour. Now let's talk about ride quality. The suspension seems to be on the stiffer side and you will end up feeling all the bumps and undulation of the road on the inside too. And there is a fair bit of body roll जो कि आपको गाड़ी के अंदर पता चलेगा, तो अगर आप quickly lane shift करते हैं तो आपके passengers आपसे complain करेंगे। The steering is quite precise but the body roll will make sure that you don't play around with this car too much. MG ने एक नया सिस्टम शुरू किया है, उन्होंने कहा है कि आप बैटरी एज अ सर्विस ले सकते हैं, जिसमें लोगों को कन्फ्यूजन हो रहा है कि 1500 किलोमीटर्स की मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि आप 1500 किलोमीटर मंथली चलाएं, पर ऐसा नहीं है, अगर आप चाहें तो पर किलोमीटर के हिसाब से भी ले सकते हैं, लेकिन आप BaaS या फिर बैटरी एज अ सर्विस को इस तरह से समझिए कि ये एक बैटरी के लिए लोन दिया जा रहा है और आपको हर महीने EMI पे करनी है। नाउ वी आर बैक फ्रॉम वेयर वी स्टार्टेड एंड वी ड्रोव अराउंड 150 किलोमीटर्स, रफली 37% चार्ज इज लेफ्ट एंड वी हैव गॉट अराउंड 6.2 किलोमीटर्स पर किलोवाट आवर। So on that calculation basis, I think you can expect a total range of around 228 to 240 kilometers because we were majorly on the highway and we did test the response in sports mode also. So I think fair to assume that 250 kilometers will be a realistic range for Windsor EV. हम लेंगे यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक, पर आप कहीं मत जाइए क्योंकि ब्रेक के बाद आपके लिए लेकर आएंगे मर्सिडीज EQS 580 SUV का रिव्यू। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं द NDTV ऑटो शो। मर्सिडीज इंडिया एक के बाद एक नए लॉन्चेस कर रहा है। हाल ही में उन्होंने अपनी फ्लैगशिप EV SUV लॉन्च की EQS 680 Maybach और अब उन्होंने लॉन्च कर दी है EQS 580। ध्रुव आत्री लेकर आ रहे हैं इसका रिव्यू। अभी EQS 580 को आप मर्सिडीज की जो GLS SUV है, 7-सीटर SUV है, उसका एक इलेक्ट्रिफाइड वर्जन ही समझ लीजिए। ये काफ़ी ज़्यादा यूनिक सा डिज़ाइन है एंड मर्सिडीज की EQ रेंज ऑफ इलेक्ट्रिक कार्स है वही फॉलो करता है, लेकिन साइज़ में काफ़ी बड़ा है, काफ़ी साइजेबल है। EQS 580 SUV के कैबिन में आपको हूबहू EQS 580 सेडान वाला लेआउट देखने को मिलेगा। ये बड़ी सी 56 इंच की स्क्रीन देखने को मिलती है, हाइपर स्क्रीन इसे बुलाते हैं, एमबक्स सिस्टम लगा हुआ है और इसकी जो स्क्रीन्स हैं इसमें कंपनी ने जीरो लेयर अप्रोच का इस्तेमाल किया है, यानी आपके जो सारे इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं वो आपको एज इट इज़ आपके हाथ के कंट्रोल्स पर मिल जाएं। EQS के नाम में S जोड़ता है ये रियर सीट एक्सपीरियंस। यहाँ पर आप देखिए हेडरूम ढेर सारा है, नी रूम और भी बहुत बढ़िया है, लेग रूम की कोई कमी नहीं है, सीट को मैंने आगे वाली अपने हिसाब से सेट किया हुआ है एंड अंडर थाई सपोर्ट साइड वाले पैसेंजर्स के लिए काफ़ी बेहतरीन है। ये 7 इंच का टैबलेट मिल जाता है, इस टैबलेट से आप गाड़ी के ढेर सारे कंट्रोल कर सकते हैं फंक्शंस को, और यहाँ पर आपको वायरलेस चार्जिंग ट्रे मिल जाती है। फिर ये जो आप स्क्रीन देख रहे हैं 11.4 इंच की ये स्क्रीन है और इससे भी आप ढेर सारे फंक्शन कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन इसको आप इन कार एंटरटेनमेंट के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। HDMI केबल आपकी यहाँ पर लगती है, यहाँ पर दो टाइप सी सॉकेट भी दिए गए हैं, और तो और इस स्क्रीन के साथ मिलते हैं आपको दोनों
पैसेंजर्स के लिए ये नॉइस कैंसलिंग हेडफोन्स। तो गाड़ी में एनीवे 15 स्पीकर 710 वॉट का बर्मेस्टर ऑडियो सिस्टम मिलता है जिसमें डॉल्बी एटमोस सपोर्ट भी है। अब वो जो एंट्री आपने देखी बहुत ज़्यादा ग्रेसफुल नहीं थी, बट इट वॉज वन ऑफ द बेस्ट वंस एज फार एज थर्ड रो एंट्रीज आर कंसर्न। अंडर थाई सपोर्ट वगैरह बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, एटलीस्ट यहाँ पर हेडरेस्ट वगैरह एकदम आपकी हाइट तक आता है। EQS 580 SUV की ड्राइवर सीट से आप कितना ऊंचा बैठते हो, SUV वाली फीलिंग आती है। वेल, आपको इनोवा जितनी जो हाइट होती है ना, क्रिस्टा जितनी, आप उतना ऊंचा बैठते हो तो आपको थोड़ा कमांडिंग व्यू मिलता है, बट वो ओवर्ड कमांडिंग व्यू नहीं मिलता है जो आप बड़ी SUV से एसोसिएट करते हो। और इसका जो GLS यानी जो पेट्रोल या डीजल में आती है वर्जन, उसके जितना आप ऊंचा नहीं बैठते हो, बट आपको अच्छा खासा व्यू मिल जाता है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस गाड़ी में जो परफॉर्मेंस है बेहतरीन है। 7-सीटर SUV होने के बावजूद मैं अभी होटल से जब निकला था तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक था और मैं देखना चाह रहा था कि परफॉर्मेंस कैसी है, और मुझे लग रहा था कि मैं काफ़ी एक लीश को पकड़ के बैठा हूँ, क्योंकि ये गाड़ी में जो परफॉर्मेंस है बेहतरीन है। 0-100 जाती है 4.7 सेकंड्स में। रोड की नॉइज़ बिल्कुल नहीं आती है, टायर नॉइज़ भी बिल्कुल नहीं आती है। और तो और, जब आप इसको चलाते हो हाई स्पीड्स पर, कंफर्टेबली आप क्रूज करोगे, आपको लगेगा आप अपने घर में आराम से सोफे पर बैठे हो। एंड ऑफ कोर्स इलेक्ट्रिक व्हीकल है, तो यहाँ पर आपको रीजन लेवल सेट करने के ऑप्शन मिलते हैं। 3 रीजन लेवल आप इसमें सेट कर सकते हो। बहुत ही शानदार बॉडी कंट्रोल है एंड अडैप्टिव सस्पेंशन, एयर सस्पेंशन दोनों ही मिलता है, तो गाड़ी स्टिफन अप भी हो जाती है जब आप इसे स्पोर्ट मोड में डालते हैं। और अभी मैंने जो ये लॉन्च टाइप दिखाया था आपको, वो स्पोर्ट मोड में ही दिखाया था, तो इस कारण जो छोटे मोटे गड्ढे हैं वो आपको थोड़े बहुत फील होते हैं, लेकिन जब आप बड़े गड्ढों पे जाओगे तो ये गाड़ी उनके ऊपर से काफ़ी जल्दी आराम से सेल करती है। इसमें आपको लेवल 2 ADAS फीचर्स भी मिलते हैं, तो लेन कीप असिस्ट, अडैप्टिव क्रूज कंट्रोल जैसे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। रेंज की बात करें तो यहाँ पर 809 किलोमीटर की ARAI रेटेड रेंज मिलती है, लेकिन कंपनी का कहना है कि रियल वर्ल्ड रेंज भी जो है वो 650 किलोमीटर के आसपास आपको मिल सकती है, तो वो डेफिनेटली काफ़ी बढ़िया नंबर है। आप दिल्ली से चंडीगढ़ अप डाउन कर लोगे एक चार्ज में। इसी के साथ ये 200 किलोवाट की DC फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करती है, और अगर आपको वैसा चार्जर मिल गया तो आप 10-80% चार्ज कर सकते हो मात्र आधे घंटे में। EQS SUV एक 7-सीटर इलेक्ट्रिक SUV है जिसकी एज सच कोई डिमांड तो नहीं है, लेकिन इसकी कीमत के हिसाब से ये एक लौती ऑप्शन है जो इस किस्म की परफॉर्मेंस और प्रैक्टिकलिटी देती है। जिन लोगों को अपने मल्टी करोड़ पार्किंग गैराज में एक स्टैंड आउट इलेक्ट्रिक कार भी ऐड करने का मन है, उनके लिए ये एक बढ़िया विकल्प है। अगर आप एक लाइट वेट स्पोर्टी फुल्ली फेयर मोटरसाइकिल की तलाश में है तो शायद ये मोटरसाइकिल आपके बकेट लिस्ट में होगी, TVS Apache RR310। और 2024 संस्करण को काफी सारे चेंजेस दिए गए हैं, इंजन को स्मूदर बनाने की कोशिश की गई है, सेफ्टी के हिसाब से कुछ चेंजेस किए गए हैं और कुछ नए कलर ऑप्शन एक हल्का सा डिजाइन में चेंज के साथ। लगभग 5 साल से ज्यादा इस मोटरसाइकिल को मार्केट में हो चुका है, एंड व्हाट रियली अपील टू द मासेस इज द डिज़ाइन। काफ़ी स्पोर्टी सा डिज़ाइन है, आक्रामक डिज़ाइन है, लेकिन अब जो चेंज किया गया है इंजन में, कंप्लेंट्स ढेर सारी थी, वाइब्रेशंस बहुत थे इस इंजन से, रिवर्स इंक्लाइन DOHC इंजन। अब इसका जो पिस्टन है, फोर्स पिस्टन है, उसे लाइटर बनाने की कोशिश की गई है। इस मोटरसाइकिल का जो थ्रॉटल बॉडी है उसे बड़ा बनाने की कोशिश की गई है, जो एयर इनटेक के लिए वाल्व्स है वो भी पहले से चेंज कर दिए गए हैं। ओवरऑल जो ऑन पेपर पावर परफॉर्मेंस है वो पहले से बेहतर दिखाई पड़ रहा है। लगभग 4 PS की बढ़ोतरी हुई है, 38 PS ऑफ पावर इज व्हाट यू गेट, साथ ही साथ 29 Nm का पीक टॉर्क, टॉर्क में भी लगभग 1.5 से 2 Nm की वृद्धि हुई है। द फोकस हैज़ बीन टू मेक इट मोर रिफाइंड, मोर पॉलिश्ड, और आज रेस ट्रैक पे जितना भी मेरा एक्सपीरियंस रहा इसके साथ, मैं यही कहना चाहूँगा, इट फील्स पेपी। पहले से थोड़ा इंजन काम लग रहा है, थोड़ा इंजन लग रहा है कि स्ट्रेसफुल कम है जब आप हाई रेव स्पेस मोटरसाइकिल को चलाते हैं। मेक नो मिस्टेक, देर आर वाइब्रेशंस, पहले बहुत ज़्यादा बजी थी, वाइब्रेशंस थोड़े कम किए गए हैं, थोड़े चेंजेस यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं जो आपको रियल लाइफ राइडिंग में बहुत ज़्यादा मदद करेगी, स्पेशली अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस टूरिंग पे निकलते हैं। 6 स्पीड का इसमें गियरबॉक्स, स्लिप असिस्ट क्लच के साथ,
लगभग 18,000 रुपए एक्स्ट्रा देंगे, तो यू कैन ऑल्सो ऑप्ट फॉर द बाई डायरेक्शनल क्विक शिफ्टर। और ये क्विक शिफ्टर काफ़ी मज़ेदार है जब आप रेस ट्रैक या फिर हाईवे पे चला रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा क्लच एक्शन नहीं करना पड़ेगा, जहाँ पे आपको एडजस्टेबल सस्पेंशन मिल जाता है, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम और ब्रास कोटेड चेन जैसे फीचर। वही डायनामिक प्रो एक ऐसा पैकेज है, लगभग 16,000 रुपए खर्च करने पड़ेंगे, जहाँ फीचर्स हम देख रहे हैं RTR 310 से लिए गए हैं, जो इसे ज़्यादा सेफ बनाते हैं, जैसे कि क्रूज़ कंट्रोल आ चुका है, कॉर्नरिंग, यहाँ पे आपको कॉर्नरिंग ABS मिल जाएगा, कॉर्नरिंग क्रूज़ कंट्रोल जैसे फीचर्स मिल जाएंगे, और इसका श्रेय जाता है 6-speed IMU को। सेगमेंट में बहुत कम ही मोटरसाइकिल होगी जहाँ पे इतना एडवांस्ड टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है, और जितना हमने RTR 310 को चलाया है, इसका नेकेड वर्शन, ये सारी फीचर्स काफ़ी एप्टली काम करती है रियल लाइफ में। अगर आप F1 फॉलो करते हैं या हाई एंड रेस बाइक्स आपने देखी हैं, तो आपने ऐसा कुछ देखा होगा बॉडी पैनल पे। इसे कहते हैं विंगलेट्स, और ये इनका जो काम है, इसे मोटरसाइकिल को एरोडायनामिकली स्टेबल बनाने में ये करता है मदद। और आज के राइड एक्सपीरियंस में बहुत ज़्यादा तो मुझे डिफरेंस फील नहीं हुआ, लेकिन ऑब्वियसली अब जब हाईवे पे चलाएंगे, स्ट्रेट एरो स्ट्रेट हाईवे पे इस मोटरसाइकिल को चलाएंगे, ऑब्वियसली ये विंगलेट्स ज़रूर आपको मदद करेंगे। अगर आप इस मोटरसाइकिल को सारे एक्सेसरीज के साथ ख़रीदते हैं, तो ये लगभग 3,25,000 एक शोरूम के ऊपर आपको पड़ जाएगी। एक काफ़ी इंटरेस्टिंग सा डिज़ाइन हाईलाइट यहाँ पे दिया गया है, जो इसे थोड़ा खास बनाता है। क्लच असेंबली को यहाँ पे देखिए ट्रांसपेरेंट कवर से ढका गया है। जो राइडिंग ट्रायंगल है, राइडिंग पोस्चर है, थोड़ा सा आक्रामक है, लेकिन आपको स्पेस ढेर सारा मिल जाएगा, तो आप खुद को मूव अराउंड कर सकते हैं। टायर्स इसमें जो दिए गए हैं मिशेलिन के, दीज आर सुपर स्टिकी, स्टॉक टायर्स है, लेकिन फिर भी मुझे आज यहाँ पे काफ़ी पसंद आया है इनका जो ग्रिप है। ब्रेक्स की बात करें तो डुअल चैनल ABS आपको स्टैंडर्ड मिल जाता है, और इनकी बाइट भी मुझे ठीक ठाक लग रही है। टोटल 4 राइड मोड्स आर देयर, ट्रैक एंड स्पोर्ट पे आज हमने चलाया, देयर इज रेन एंड अर्बन एज वेल, जहाँ पे थोड़ा सा पावर टॉक सबड्यू हो जाता है, जो थ्रॉटल का मैप है इनपुट, वो भी थोड़ा सा चेंज हो जाता है। आज के शो में इतना ही, लेकिन आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर NGTV ऑटो, या फिर अपने फेवरेट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। हम सभी प्लेटफॉर्म्स पर मौजूद हैं। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी, तब तक आप अपना बहुत अच्छे से ख्याल रखिए, ड्राइव सेफ करिए और हेलमेट जरूर पहनिए। बाय बाय।